यो तेरा ठेकेदार वाकई ला नु जल्दी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? और सुनाओ। ओ सेहत भी ठीक है हाँ जी अल्लाह का शुक्र है। ते जाने ने कोठे इधर ना कोटे मेरे प्यार न जाने जमीन पुटानियां अच्छा जाए पहली सारी कहानियां लदान करना है। ऊपर मेरे कोठे जाने नीचे इन्हें जाने पहले मेरे ऊपर जाने ये जाएगा बाहर ये पैसे कमाएगा और ये फिर नीचे चढ़ेगा कोठे मेरे ऊपर जाने चलेंगे। अच्छा पहले तुम्हारे ऊपर जाना है। किस तरह चढ़ना है ऊपर यार? नीचे वाले चढ़ेंगे तो फिर ऊपर से बनेंगे ओ इतने मेरी जगह तो एक एट नहीं लगनी चाहिए। यार पूरी गाल करना है ना ये मेरी जगह तो एक एट नहीं लगनी चाहिए। वाला एक लाख पहले मार लेंगे। नहीं नहीं मेरी जगह तो एक एट नहीं लगनी चाहिए। तू बड़ा ठेकेदार है ना से तू ना से तू有人。